Yeah. No. से झोला वाला भी तलाशी करते हैं। अब क्या खुला है, कोई इधर से ले गया, कोई उधर से। हाँ साहब का पूछ देंगे।
आए हो क्या? कहाँ रहते हो तुम लोग? कहाँ? और खाना भी तुम ही लोग का बन रहा है क्या वहाँ? तो कितने लोग आए हो? 11 लोग आए हो। और भी आते हो क्या? पहले भी आए हो या? और नहाते हो आके? तो यहाँ नहाना मना है ना?